सभी लोग बोल लो। वृंदावन धाम से आवाज आवे राधे राधे, वृंदावन धाम से आवाज आवे राधे राधे। गैया भी बोले राधे, बछड़ा भी बोले राधे, गैया भी बोले राधे, बछड़ा भी बोले राधे। पेड़ों के कलियों से आवाज आवे राधे राधे, पेड़ों के से आवाज आवे राधे राधे। भैया भी बोले राधे, बहना सब बोले राधे, भैया भी बोले राधे, बहना सब बोले राधे। संतों के मुखड़ों से आवाज आवे राधे राधे, वृंदावन धाम से आवाज आवे राधे राधे। वृंदावन बिहारी लाल भगवान की, बोलो बजरंग बली बाबा की। भैया हनुमान जी महाराज वृंदावन में पहुंचे। इधर भगवान के भगत ने जाकर के तुरंत हनुमान जी को रोका, हनुमान जी को रोका।